अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपके? अल्लाह आपको खुश रखे। आज मैं बनाने जा रही हूँ भिंडी गोश्त चिकन में। तो आपने सबसे पहले इसके लिए जो चीज़ चाहिए, प्याज है, टमाटर है, भिंडी या गोश्त है। आपने भिंडियाँ, हम लोग तो चले बाहर हैं तो भिंडी कटी कटाई सूखते काफ़ी मिली हुई हैं, और आप लोग जो पाकिस्तान में हैं या ऐसे दूसरे मुल्कों में हैं तो अगर वो भिंडी ले, सबसे पहले भिंडी को अच्छी तरह 2-3 दफ़ा धो के वॉश करके उसे किसी छाननी में डाल के निचोड़ के फिर उनकी कटिंग करके फिर पकाएं। ये देखिए मेरे पास ये भिंडी है 1 kg और ये कटी हुई है। इसमें 200 ग्राम आपने ऑयल डालना है और इस भिंडी को अच्छी तरह फ्राई करना है 1 टेबलस्पून नमक डाल के। ये अभी आपके सामने होगी, मैं आपको दिखाती हूँ। दूसरी तरफ आपने ये ऑयल, थोड़ा ऑयल लेना, ज़्यादा नहीं लीजिएगा क्योंकि ये भिंडी में ऑयल है ना, तो फिर वो ज़्यादा ही ऑयली हो जाएगी। बस थोड़ा सा ऐसे 50 से ग्राम ऑयल ले और फिर इस ऑयल में आपने ये प्याज सोते करना है। बस भिंडी फ्राई हो रही है, आपने 1 टेबलस्पून नमक इसमें शामिल कर, और भिंडी को बहुत ज़्यादा आपने चलाना नहीं है, बस हल्का सा ऐसे नीचे से भिंडी को लेना है, ऐसे भिंडी को तोड़ना नहीं है आपने, बिल्कुल नरम और हल्के हाथों से इसे फ्राई करना है। और दूसरी तरफ देखिए व्यूअर्स, ये प्याज भी हमारा हो गया। हमने 1 टेबलस्पून अदरक और लहसुन की पेस्ट ले, इसे थोड़ा सा सौते करें। हल्का सा ब्राउन होने पे आपने इसमें गोश्त शामिल करना है। ये देखिए, अच्छा 1 kg भिंडी है और 1/2 kg चिकन है, आपकी मर्जी, आप जितना मर्जी। अच्छा ये बीफ में भी इसी तरह ही बनेगी और मटन में भी ये इसी तरह ही बनेगी, तो आप जो गोश्त चाहे इस्तेमाल करना आप कर। थोड़ा सा इसे ऐसे चला के आपने इसमें 2 अदद मुनासिब साइज़ के टमाटर ऐड करने हैं। एक हमने टेबलस्पून उसमें डाल दिया है नमक भिंडी में। अब आपने 1 टीस्पून नमक, 1/2 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून गरम मसाला पिसा हुआ और 1.5 टेबलस्पून आपने सुरख मिर्च लेनी है, 1.5 टेबलस्पून। और इसमें 1 कप पानी डाल के आपने इसे पकने के लिए रखना है। इसी में टमाटर भी गल जाएंगे और गोश्त भी गल जाएगा, क्योंकि चिकन तो वैसे ही बहुत जल्दी गल जाता है, इसलिए इसमें आप ज़्यादा पानी ना शामिल कीजिएगा, क्योंकि इसने अभी प्याज जब डालना है उसमें भी गोश्त ने गलना है, तो आप बस 1 कप पानी में ही गोश्त को गलाइएगा। देखिए व्यूअर्स, भिंडी कितनी अच्छी फ्राई हो चुकी है, ये देखिए। अब आप इसे किसी प्लेट में अलहदा निकाल लें, ऑयल अलहदा कर दें और ये इस तरह कर दें। व्यूअर्स देखें, दूसरी तरफ गोश्त भी हो गया है और इसमें आपने एक ज़रा थोड़ा बड़े साइज़ का प्याज डालना था, वो मैं शायद कहना आपको भूल गई। इसमें डाल के आपने इसे पकाना है। 1 प्याज इसमें और 2 प्याज आपने स्लाइस की कटिंग करके रखने हैं, जो आपने इसमें अभी डालने हैं। 3 प्याज इस खाने में शामिल होंगे। ये देखिए, ये अभी मैं भून के ना आपके सामने करती हूँ, फिर मैं भून। देखें व्यूअर्स, इस तरह आपने भिंडी को घी से अलग कर लेना, ऑयल से। ये देखिए, उससे देखिए कोई भिंडी टूटी भी नहीं, आराम से आपने बस इसे ज़्यादा नहीं चलाना, 1-2 दफ़ा जो आपने इसकी साइड चेंज करनी है
बस वो हल्के हाथ से ही करनी है कि ये भिंडी ज़रा ना इस तरह रहे। ऑयल कम है तो आप इसमें से थोड़ा ऑयल इधर शामिल करें। उस वक्त मैंने बहुत थोड़ा इसीलिए डाला था कि भिंडी का ऑयल ज़ाया ना हो, दोबारा इसमें काम आ जाए। और देखें आप, बस इतना बहुत है थोड़ा, क्योंकि भिंडी के अंदर भी ऑयल है। व्यूअर्स, आपको मेरा खाना अगर आपको अच्छा लगता है तो आप प्लीज़ कमेंट्स में बताया करें मुझे कि आपको मेरा ये खाने की रेसिपी कैसी लग रही है, तो और सब्सक्राइब भी किया करें। देखिए व्यूअर्स, घी में ऑयल निकल आया है और ये आपने इसमें प्याज को शामिल करना है। फ्लेम को हल्का करके आपने इसे प्याज को दम देना है। देखिए व्यूअर्स, प्याज हो चुका है और इसका पानी भी खुश्क हो गया है। आपने इसमें बिल्कुल पानी शामिल नहीं करना था, बस दम देने हैं। देखें प्याज जब इस तरह हो और प्याज के घी निकल आए, ऑयल, जो आप दोनों में से जो भी यूज़ करते हैं, तो आपने इसमें भिंडी शामिल कर देनी है। हल्के हाथ से ही आपने भिंडी को चलाना। और इस तरह इसे दम पे दे देना, बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने इसे भिंडी को दम देना है 10-15 मिनट। फिर आप देखिएगा भिंडी कितनी अच्छी तैयार होती है। मैं आपको एंड पे देखें व्यूअर्स, भिंडी तैयार हो चुकी है और इस पर मैंने हरा धनिया डाल दिया। ये देखें ज़रा कितनी अच्छी शक्ल है इसकी। ये देखें, खाएं, एंजॉय करें। नमक थोड़ा सा इस मौके पे ज़रूर चख लें, वैसे तो ठीक ही होना चाहिए, लेकिन कई लोग ज़्यादा कम खाते हैं, इस वक्त आपने चखना है। चलें व्यूअर, मेरी तरफ से आपको अल्लाह हाफिज़।